तो वेलकम माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हो आप सभी लोग, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। एंड तो आज का वीडियो होने वाला हमारे ब्रेक्स के ऊपर, जो कि हमारे ब्रेक्स में कुछ प्रॉब्लम आ गई है। तो मैं आपको दिखाता हूँ। एक्चुअली जो भी हम साइकिल उठा पा रहे तो उठ रही वो चूँ चूँ कर रहा है, तो मैं दिखाता हूँ आपको कैसे कर रहा है। तो आपने आवाज़ तो लाइक इसका सुन ही लिया होगा। एंड तो इसमें ये प्रॉब्लम है। तो आज की इस वीडियो में हम ये प्रॉब्लम को सोल्व करने वाले हैं। और ये बहुत से बंदों की साइकिल में ये प्रॉब्लम आती है, स्टॉप ही नहीं मार पाते। एंड कई बार ब्रेक चूँ चूँ कर जाते हैं। तो इस वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। एंड तो आप वीडियो में एंड तक बने रहिए, तो मैं आपको दिखाता हूँ उसका क्या प्रॉब्लम है, क्या सोल्यूशन है। तो सबसे पहले मैं आपको एंड सोल्यूशन आपको दिखा देता हूँ। तो ये हमारे पास जस्ट घड़ी का साबुन है। एंड इसको इस्तेमाल करके हम अपनी जो लूटर पे हम इसको लगाए थे, जो इस पर ऑयल वगैरह लगा है वो सब हटा देगा। एंड तो आप वीडियो में एंड तक बनेंगे, मैं प्रॉपर तरीके से आपको बताऊंगा कैसे आपको करना है एंड क्या करना है। तो आपको हम स्टॉपिंग मार के दिखाएंगे। फ़िलहाल तो इजीली लग नहीं रही, फ़िलहाल बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है इसमें। तो बने रहिए एंड वीडियो में एंड तक, तो बताते हैं हम। सबसे पहले आपको इन ब्रेक को खोल लेना है। तो मैं इनको खोलता हूँ फटाफट से। तो फाइनली ये तो हमने खोल दिया है। एंड पहले आपको इसके एंड ये डिस्प्लेड काट लेने होंगे। तो फटाफट से मैं डिस्प्लेड काट लेता हूँ, आपको दिखाता हूँ डिस्प्लेड काट के इनका क्या प्रॉब्लम है एंड क्या मैटर है, क्यों नहीं आपके ब्रेक चल पा रहे। काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ जाती है। तो ये इजीली कट जाएगा ऐसे आराम से। तो एक तो बाहर आ चुका है। मैं क्या हो गया। ओके, तो फाइनली जैसे कि आप देख पा रहे होगे इन पे कितना ऑयल लगा हुआ है, जो कि आपको दिखा दो, ये देख सकते हो बहुत ज़्यादा ऑयल लगा। एंड तो इसके लिए आपको एक कपड़ा ले लेना होगा। कपड़े को ऐसे रफ करना है। तो ये देख सकते हैं आप कितना काला छूट रहा है इस पे से, ये देखो। एंड उसके बाद आपको क्या करना होगा, उसके बाद आपको साइन पेपर लेना होगा, जो कि आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगा। हल्का हल्का ऐसे आपको रफ करना है। अगर आप ज़्यादा करोगे तो आपका डिस्प्ले बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, कुछ भी नहीं बचेगा। तो कुछ इस तरीके से आपको रफ कर लेना, ताकि इसका जो काले काले दाग हैं सब मिट जाए। दन्नों को फटाफट कर लेते हैं। एंड ये तो हो गया। तो उसके बाद आपको क्या करना है तो वो हम आपको दिखाते हैं। आपको ब्रेक पैड को थोड़ी हीट देनी होगी, तो मैं दिखाता हूँ आपको। तो सबसे पहले आपको अपने गैस में लगा लेनी होगी कुछ आग। तो आग लग चुकी है। एंड जो हमारे डिस्क पैड है आपको इनको थोड़ी गैस पे हीट देनी होगी। जैसे मैं रख रहा हूँ, सिर्फ आपको ज़्यादा नहीं 1 मिनट रखना है। अगर ज़्यादा हीट दोगे तो ये आपके ब्रेक पैड है वो काफ़ी बेकार हो जाएंगे। एंड इसके क्या फ़ायदा होगा, जितना भी इसमें ऑयल वगैरह लगा हुआ है वो इसमें से सब रिमूव हो जाएगा, और जो ऑयल है वो सब जल जाएगा। इसमें थोड़ी आग लग जाएगी तो उसका ऑयल बिल्कुल रिमूव हो जाएगा, ये एकदम क्लीन हो जाएगा। एंड तो उसके बाद करना है मैं आपको बताता हूँ। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो इसमें से ऐसे धुएँ निकल रहे, जो निकल रहा है इसका सब ऑयल फूक रहा है। तो थोड़ी देर इसको फूकने देते हैं ताकि ये अच्छे से हो जाए। ये देख सकते हो ये बिल्कुल आपके नए जैसे हो जाएंगे। बस आपको ये काम कर लेना होगा, समझ लीजिए आपका भी ऐसे ही ब्रेक आसानी से चल जाएगा, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होएगी। तो इसके साथ में आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, नोटिफिकेशन को ऑन भी कर दें, ताकि ऐसी वीडियो में और भी बना सकूँ। बंद कर। तो फाइनली इनको थोड़ा आपको फिर दोबारा से इनका ऐसे हल्का हल्का रफ कर देना है, ज़्यादा नहीं, बिल्कुल वीको, ज़रा हल्का हल्का सा जैसे मैं कर रहा हूँ। तो कुछ इस टाइप के हमारे यहाँ हो चुके हैं, जो कि आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे हो गए। एंड तो ये बात है लूटर की बारी। तो लूटर को आपको कैसे क्लीन करना है वो तो मैंने आपको समझा दिया था। जस्ट घड़ी हो या आपके पास कुछ भी और साबुन हो उससे भी चल जाएगा, बट इससे अच्छा हो जाता है बर्तन मांजने का है।
काफ़ी अच्छा है। एंड तो सबसे पहले इसको पाड़ लेना है। तो ये पड़ चुका है। एंड जो हमारा ल्यूटर है इसको थोड़ा आपको पानी से ऐसे गिल्ला कर देना है। ये गिल्ला हो चुका है। एंड थोड़ा इस पर भी लगा देना है। इसको कुछ ऐसे रगड़ देना है। थोड़ा ऊपर दिखा पट्टो। आपको साबुन कुछ इस साइड से इस पे ऐसे रगड़ देनी है ताकि जो उसका मटेरियल या रहे। यहाँ तो दिखा तो इस पे आपको रगड़ देनी होगी कुछ इस तरीके से, ताकि जो इसका ऑयल वगैरह है वो सब बिल्कुल ख़त्म हो जाए। ज़रा सा भी इस पर अगर ऑयल लगा रहा तो भी आपकी ब्रेक प्रॉब्लम करेगी। अगर आपके पहले स्टेप में नहीं चलता तो फिर से आपको उसको बार बार से ऐसे ही करना होगा ताकि अच्छे से हो जाए। एंड उसके बाद हम करने वाले साइन पेपर का यूज। इसको फटाफट से रगड़ते ऐसे चल पड़ेगा। और रोलिंग मारने में आपको एक अलग ही फील आएगा ये काम करके। काफ़ी दिन हो गए मेरे ब्रेक चल नहीं पा रहे थे, तो जैसे मैं अपनी साइकिल रिपेयर कर रहा था उनके ऊपर कुछ ऑयल वगैरह लग गया था, तो इस वजह से दिक्कत आ गई थी। बंद कर दे वैसे। तो ऑलमोस्ट ये हो चुका है। इसको धो देते हैं पानी घेर के ऐसे। वैसे तो नया हो चुका है एकदम, जैसे कि आज ही कंपनी से निकल के आया हो। तो ऑलमोस्ट हमारा कंप्लीट हो गया है। तो अब लगाते अपने डिस्क पैड आसानी से ऐसे अंदर घुसोया और ये गए। एंड तो इसको ऐसे घुसो दिया और ये हमारे लग गए। तो ये हमारा हो चुका। तो ये बात ही हमारे पहिए की बारी। तो लगाते हैं इसको। एक्सल कहाँ पे गया इसका, ये रहा। तो अब लगाते हैं हम पहिया। तो इसको भी ऐसे घुसोया, जस्ट ऐसे लगाया और इसको यहाँ से डाला एंड ये गया भाई जा। हाँ या तो ये रहे हमारे पैक्स वगैरह। इनको फटाफट लगा देता हूँ मैं। बंद कर दिया। एंड तो ट्राई करते देखते इसका साउंड गया कि नहीं। एंड तो साउंड तो गया। एंड कुछ लोग क्या सोचते हैं, ये स्टेप करने के बाद उनके ब्रेक थोड़े बिकॉज चलते नहीं अच्छी तरीके से, तो उसमें क्या करना पड़ता है आपको, अपने थोड़ा लूटर को थोड़ा गर्म करना पड़ता है। तो जैसे कि मैं करूँगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। बिकॉज आपको कुछ ऐसे ही ट्राई करना पड़ेगा ताकि आपका लूटर गर्म हो जाए। एंड तो गर्म होने के बाद देखते हैं कि हमारा रोलिंग स्टॉप भी जाता है कि नहीं। तो देखते हैं ट्राई मार के। बिकॉज ऑलमोस्ट ही हमारा ब्रेक अच्छी तरीके से चल गया है। काफ़ी तगड़ा मज़ा आ रहा है। एंड एक लंबा सा रोल मार के देखते हैं। बिकॉज वैसे तो मैं छत पे हूँ, लंबा जाएगा नहीं, बट फिर भी देखते हैं तो जो भी कुछ होता है। तो फाइनली अच्छे ब्रेक चल चुके हैं। एंड ये काम आप भी ज़रूर करके देखना। काम करने से पहले आपको बिकॉज क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको अपने डिस्क पैड थोड़े रफ़ कर लेने हैं। रफ़ करने के बाद थोड़ी हिट देनी है आपको उनको। हिट देने के बाद फिर आपको रफ़ कर लेने हैं। एंड अपने लूटर को ऐसे ही थोड़ा साबुन लगा के बिल्कुल ऑयल वगैरह सब रफ़ कर देना है। फिर इंस्टॉल कर देना। ऑलमोस्टली आपके ब्रेक चालू हो जाएगा। एंड अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना ताकि ऐसे वीडियो में और भी बना सकूँ। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।